नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपना ही चैनल पे। आज हम बताएंगे लोकल ट्रेन का टिकट बुकिंग कैसे करता है। आपने सुना होगा कि मेल ट्रेन का जो बुकिंग होता है, ट्रेन टिकट जो बुकिंग होता है वो आप सबको पता होगा, बट लोकल ट्रेन का टिकट कैसे बुकिंग करता है आज हम बताएंगे। आप कहीं जाते हो तो लाइन में खड़ा होकर टिकट काटना नहीं होगा, आप मोबाइल से ही टिकट काट के आप कहीं भी जा सकते हो, वो भी लोकल ट्रेन का। तो आइए पूरा प्रोसेस आपको बताएंगे। उससे पहले जो नया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा इसे वीडियो आगे भी देखने के लिए। तो चलिए जान लेते हैं पूरा प्रोसेस। सबसे पहले प्ले स्टोर को खोल लेते हैं। प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा, यहाँ पर डाउनलोड कर लेना होगा UTS, ठीक है, इंस्टॉल कर लीजिए, मेरा किया हुआ है। तो चलिए ऐप को खोल लेते हैं और ऐप को खोलने के बाद एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको बताते हैं कि किस तरह से आपको क्या सेटअप करना होगा। ये अलाउ कर देना है, ठीक है। अलाउ करने के बाद देखिए यहाँ पर कई सारे ऑप्शन है। यहाँ पर टिकट अगर बुकिंग करते हो तो यहाँ पर बुक टिकट उस ऑप्शन को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ मोबाइल नंबर मांग रहा है, मोबाइल नंबर आपको देना है और पासवर्ड आपको दे देना है, ठीक है। मैं दे देता हूँ। यहाँ पर पासवर्ड देना होगा। तो देखिए अब जो एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नंबर फिर से और यहाँ पर नेम देना होगा। आपका जो नेम है वो दे दीजिए और यहाँ पासवर्ड दे दीजिए और नीचे कॉन्फर्म पासवर्ड, फिर से वही पासवर्ड दे दीजिए। यहाँ पर मेल या फीमेल आप जो भी हो कर दीजिए और यहाँ पर आप तारीख बैठा सकते हैं, तारीख बैठा लीजिए। कोई भी तारीख आप दे दीजिए। तारीख देने के बाद मैं बताते हूँ, जहाँ छोटा बॉक्स आएगा वहाँ पर आई एक्सेप्ट पर क्लिक करना होगा। देखिए वहाँ पर क्लिक करते हैं आप, OTP आएगा एक, ठीक है। तो OTP आने से यहाँ OTP को आप बैठा देना और OTP का टाइम होगा आपको 2 मिनट। 2 मिनट के अंदर में आपका OTP जो है आ जाएगा। आते ही वहाँ पर बैठाने होगा। तो जस्ट वेट, देखिए आ गया है और उसको मैं बैठा देता हूँ। बैठाने के बाद सबमिट OTP जो लिखा हुआ है वहाँ पर क्लिक कर देना है सिंपली से, तो आपका हो जाएगा काम। एक नया पेज ओपन होगा, डन सक्सेसफुल हो गया मेरा। थोड़ा टाइम हो लेगा। तो देखिए यहाँ पर बुक टिकट जो ऑप्शन आ रहा है, कई सारे ऑप्शन मिलेगा आपको। बुक टिकट का जो फर्स्ट ऑप्शन है उसको क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है नॉर्मल बुकिंग, उस पर आपको क्लिक करना है, नॉर्मल बुकिंग पर, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए दो तरह का ऑप्शन है, सॉरी, एक बुक एंड ट्रैवल और एक बुक एंड प्रिंट। माने प्रिंट आप अगर करते हो तो आप इस ऑप्शन को क्लिक कर दीजिएगा और अगर टिकट वगैरह आपको काटना है तो आपका मोबाइल में मैसेज आ जाएगा, तो उस मैसेज को दिखा के आप जा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह का टिकट काटने से आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दिया गया है उसको आप पढ़ लीजिए, उसको आप क्लिक करना होगा। और अगर आप चाहते हो प्रिंट निकालने, हम प्रिंट निकाल के उसके बाद वो प्रिंट दिखाएंगे, तो आप नीचे वाला ऑप्शन को क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर GPS ऑन कर लेना होगा आपको, सबसे इम्पोर्टेंट बात। और यहाँ देखिए सॉरी, फ्रॉम स्टेशन माने कहाँ से आप जाने वाले हो उसको बैठाना होगा। तो यहाँ पर लिखना होगा टू स्टेशन, कहाँ पर आप जाना चाहते हो उस स्टेशन का आपको नाम यहाँ पर बैठाना होगा, टू स्टेशन पर, ठीक है। वहाँ पर मैं लिख देता हूँ बर्धमान। तो वहाँ पर मुझे बर्धमान जाना है तो बर्धमान लिख देता हूँ। वहाँ पर लिख के आप जो नीचे डन का ऑप्शन दिख रहा है वो डन का ऑप्शन में सिंपली से क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही देखिए एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर कई तरह का ऑप्शन मिलेगा आपको, जैसे कि एक टिकट काटना है तो यहाँ फर्स्ट जो एक टिकट या 2 टिकट वहाँ से क्लिक करके आप चूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर कितना रिटर्न करना है तो रिटर्न भी कर सकते हैं। यहाँ पर कई सारा ऑप्शन है, सब ऑप्शन को आप देख लीजिए। उसके बाद देखिए पेमेंट वाला जो ऑप्शन आएगा वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड सब ऑप्शन दिया गया है। करके आप ओके बटन को क्लिक कर देने से आपका जो टिकट है वो बन जाएगा और
कुछ ही सेकंड में आपका मोबाइल में मैसेज आ जाएगा आपका टिकट का पूरा डिटेल्स में। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।